दुमा, एस्थमा एक दायमी क्रॉनिक बीमारी है जो फेफड़ों में हुआ की नालियों एयरवेज को मुतासिर करती है। इस बीमारी में हुआ की नालियां सौज जाती हैं, तंग हो जाती हैं और उनमें बलगम म्यूचस जमा हो जाता है, जिससे सांस लेने में दुश्वारी होती है। दमा की अलामात: सांस लेने में दुश्वारी, खांसी, खास तौर पर रात या सुबह के वक्त, सांस लेते वक्त सीटी जैसी आवाज, वीजिंग, सीने में जकड़न या दबाव, सांस फूलना, खास तौर पर जिस्मानी मशक्कत या सर्दी में। दमा की वजूहात: अर्रजी, धूल, पूलन, जानवरों के बाल वगैरह, मौसमी तब्दीलियां, वर्जिश या जिस्मानी मशक्कत, ठंडी हुआ, तंबाकू नोशी या धुआं, जहनी दबाव या जज्बाती तब्दीलियां, बाज दवाइयां मिसलन एस्पिरिन। दमा का इलाज: वन, बचाव और परहेज, अर्रजी पैदा करने वाले अवामिल से बचाव, साफ सीथरा माहौल, सिगरेट नोशी से परहेज, फ्लो या नमूनिया से बचाव की वैक्सीन 2, दवाइयां ए फौरी आराम देने वाली दवाएं, रिलीवर इनहेलर्स, आमतौर पर नीले रंग के इनहेलर होते हैं, मिसलन सल्बुतामोल, दौरे की सूरत में फौरन आराम देते हैं। बी, लंबे उरसे तक काबू में रखने वाली दवाएं, प्रिवेंटर इनहेलर्स, रोजाना इस्तेमाल किए जाते हैं, जिस्म में सोजिश को कम करते हैं। मिसाल: बेक्लोमेथासोने, बुडेसोनाइडे, स्टेरॉइड्स। सी, देगर दवाइयां, ल्यूकोत्रिएने मॉडिफायर्स जैसे मोंटेलुकास्ट, थियोफिलीने। बाज औकात स्टेरॉइड्स गोली या इंजेक्शन की शक्ल में भी दिए जाते हैं। अहम मशूरे: इनहेलर का दुरुस्त इस्तेमाल सीखना जरूरी है। दमा का एक्शन प्लान डॉक्टर से बनवाना। दमा की अलामात के बारे में मुकम्मल आगाही रखना। सालाना चेकअप और दवाइयों की नजरथान।